आपको पता है पिटबुल का इंडिया में क्या प्राइस है एंड अगर हम उसे अपने साथ अपने घर में रखते हैं तो महीने का कितना खर्चा आ जाता है, आइए जानते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप भी एक डॉग लवर है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। देखो पिटबुल का इंडिया में प्राइस होता है 15,000 रुपए से लेकर 20,000 रुपए तक एंड अगर हम उसके मंथली कॉस्ट की बात करें तो किसी भी डॉग पर होने वाला खर्च सबसे ज्यादा उसके खाने पर होता है एंड पिटबुल के खाने पर 4 से लेकर 5,000 रुपए तक हर महीने खर्चा आएगा। वैक्सीनेशन कॉस्ट सभी डॉग्स के लिए सेम होती है जो कि 500 रुपए से लेकर 900 रुपए तक होती है। डिवॉर्मिंग कॉस्ट 100 रुपए से लेकर 200 रुपए तक होती है एंड ग्रूमिंग कॉस्ट 500 रुपए से लेकर 700 रुपए तक होती है। अगर हम सभी इसको कैलकुलेट करें तो पिटबुल को रखने का महीने का खर्चा आएगा 5,000 रुपए से लेकर 6,000 रुपए तक।